ए रहमत हाँ 3 किलो मछली बनबे के छै, ओमे कते नमक लगतै कनी बतवा त हमरा। नमक लागी आधा किलो। आधा किलो नमक, अच्छा इनका नमक भ गेलै। तेल 6 लीटर। आ गरम मसाला 7 लीटर। गरम मसाला लीटर में मिले छै। अच्छा ठीक है। और तेलपात तेजपात का 9 कुंटल। 9 कुंटल आदमी और खा के मर गेले तो। ना हमार गारंटी साथ बा जो ना मरी। चलो वो सब तो ठीक छै, बादेवे को मर गेले तब तू दियो। सारी बात